अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फिरोज खान। तो दोस्तों मैं आज सैमसंग M20 का अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूं। तो दोस्तों चलिए, वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों चलिए, मैं आपको इस पे कुछ हाईलाइट है जो आपको बता देता हूं। तो जो इसमें 3 हाईलाइट दिया गया है। पहला इनफिनिक्स डिस्प्ले है जो वाटर ड्रॉप के साथ आता है। 16 cm यानी कि 6.3 इंच का डिस्प्ले है। और दूसरा जो हाईलाइट किया गया है इसका डुअल कैमरा है। और तीसरा जो हाईलाइट किया गया है 5000 mAh की बैटरी है। तो दोस्तों इस फोन का जो रियर कैमरा है तो वो 13 मेगापिक्सल का है जिसका अपेचर है 1.9 मेन कैमरा का। और जो डेप्थ सेंसिंग के लिए दिया गया है 5 मेगापिक्सल का दिया गया है जिसका अपेचर है 2.2 अल्ट्रा वाइड कैमरा है। जो सेल्फी कैमरा है फ्रंट का वो है 8 मेगापिक्सल का, उसका अपेचर है 2.0 और बैटरी ये 5000 mAh की है। और जो इसमें जो सैमसंग है अपना ये प्रोसेसर डाला हुआ है, तो इसका जो स्पीड इस पे मिलेगा इस प्रोसेसर पर 1.8 GHz और दूसरा जो स्पीड है 1.6 GHz ऑक्टा कोर पे मिलेगा। और 4 GB रैम और 16 GB इंटरनल मेमोरी वाले ये सेट है। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं। देखते हैं इसका लुक कैसा है। तो ये रहा इसका बॉक्स। ये इसमें क्या है, इसमें कुछ बेसिक पेपर है, इसको साइड करते हैं। ये रहा हमारा M20, इसको भी साइड करते हैं। ये रहा है चार्जर। इसका रेटिंग देखते हैं, इसका रेटिंग कितना है। रेटिंग है 5 वोल्ट 2 एम्पियर। ये दोस्तों ये फास्ट चार्जिंग है। और ये रहा इसका डाटा केबल, देखते हैं ये कौन सा केबल लिया गया है। तो दोस्तों ये सी टाइप केबल है इसका। सैमसंग ने इस बार बहुत अच्छा काम किया है, ये सी टाइप केबल लिया है। इसको भी साइड रखते हैं। ये रहा सिम इजेक्टर टूल, ये जो है इसका यहाँ पे दिया गया है। निकल भाई। ये रहा सिम इजेक्टर। तो ये रहा हमारा फोन। तो दोस्तों देखिए, फ्रंट से ये फ़ोन देखने में इसका देख लीजिए, इसका फ्रंट ये लुक है। और ये साइड का है, ये बैक है। तो दोस्तों इस साइड में दिया गया है ये पावर ऑफ ऑन बटन है, उसके बाद ये वॉल्यूम रोकर है। और इस साइड में ये सिम ट्रे दिया गया है। यहाँ पे फिंगरप्रिंट है, यहाँ पे फिंगरप्रिंट और कैमरा और फ्लैश। तो दोस्तों इसका सिम निकाल कर देखते हैं कौन सा ये स्लॉट है, इसमें पिन कहाँ है। तो ये देखते हैं इसका। ये ट्रिपल स्लॉट है, दो सिम और एक मेमोरी कार्ड लगेगा। तो दोस्तों इसको लगा देते हैं और ये फ़ोन को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये सेटिंग करने के बाद हम फिर वापस आते हैं। तब तक दोस्तों ये फ़ोन ये सेटिंग हो गया है। तो दोस्तों चलिए इसका ये फिंगरप्रिंट और क्या बोलते हैं फेस अनलॉक चेक कर लेते हैं। ये रहा सेटिंग। उसके बाद स्क्रीन लॉक। चलिए यहाँ पे पासवर्ड चुन लेते हैं। पासवर्ड पे 1 2 3 4 नहीं ले रहा है। चलिए खान, ठीक है। फिर खान
ये हो गया। इसके बाद ये डन कर दिए, ठीक है। ये फिंगरप्रिंट चेक कर लेते हैं। देखिए 1 2 3 4 बार में ये फिंगर ले लिया। 1 2 हो गया। तो ये फिंगरप्रिंट चेक कर लेते हैं इसका कैसा काम कर रहा है। ये कि लॉक किए, देखिए ये खुल गया, ये लॉक हो गया। ये टच किए, खुल गया। तो दोस्तों इसका जो फिंगरप्रिंट है काफ़ी फास्ट है, तो इसका फिंगरप्रिंट से हमें कोई शिकायत नहीं है। तो चलिए अब इसका ये फेस अनलॉक चेक कर लेते हैं। फेस अनलॉक कैसा काम कर रहा है इसका। खान, ये रहा फेस अनलॉक। तो ये फेस अनलॉक रजिस्टर हो गया। इसको भी चेक कर लेते हैं। ये लॉक हो गया। लॉक किया। तो दोस्तों इसका फेस अनलॉक उतना फास्ट नहीं है, लेकिन तब भी ठीक है, बाकी फ़ोन के जैसा है। इसको तो दोस्तों इसका जो फेस अनलॉक है डायरेक्टली ये ओपन नहीं हो रहा है, जैसे पावर बटन ऑन करने के बाद ही अनलॉक होगा। देखिए ये ऑफ है और लॉक है। इसको पावर बटन ऑन, इसको प्रेस करेंगे तो देखिए अब ये ओपन हो गया। ये देखिए हो गया। तो दोस्तों अब चलिए ये इस फ़ोन से कुछ सिंपल लिया गया है कैमरा का, तो आप लोगों को दिखा देते हैं। तो दोस्तों ये जो है ये सेल्फी कैमरा है इसका, ये भी सेल्फी है इसका। और ये देखिए रियर कैमरा का है, ये भी रियर कैमरा का है। तो दोस्तों इसका कैमरा ठीक ठाक है, कोई कैमरा से कोई शिकायत नहीं है। तो दोस्तों जो कैमरा जो इसका है इससे हमें कोई शिकायत नहीं है, ठीक ठाक फ़ोटो लेता है। तो इसको बैक कर लेते हैं। तो दोस्तों इसका जो वीडियो का क्वालिटी देख लेते हैं, इसका कितना क्या है रेजोल्यूशन वीडियो का। कैमरा तो दोस्तों इसका जो वीडियो का रेजोल्यूशन है तो फुल HD प्लस है, 2336x1080 फुल HD प्लस है। इसमें 4K वीडियो सपोर्ट नहीं है। दोस्तों ये फ़ोन का जो ये डिस्प्ले है वाटर ड्रॉप है। और दोस्तों ये इसका जो स्क्रीन है और TFT है, तो उतना भी कोई ख़राब नहीं है, लेकिन पुराना है। ये क्या बोलते हैं डिस्प्ले इसका। सैमसंग चाहता तो इसमें सुपर एमोलेड या एमोलेड दे सकता था, लेकिन इसने TFT दिया है। तो दोस्तों उतना बुरा भी नहीं है, लेकिन इसको तो देना चाहिए, एमोलेड देना चाहिए। तो दोस्तों आप चलिए इसके बाद और कोई वीडियो बोलिएगा तो इस पर बना दूंगा कैमरा वैमरा का जो भी है। तो इसके बस इतना ही है।